نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم بھائیو، بزرگو اور دوستو، رمضان کا مبارک مہینہ چل رہا ہے، اور دوسرا جو مغفرت کا عشرہ ہے یہ بھی ختم ہونے کو ہے. تیسرے عشرے میں ہم لوگ داخل ہونے والے ہیں. آج 18 روزے مکمل ہوئے انڈیا میں، اور 19ویں رات ہے، 19ویں شب ہے. ہم سب نے قرآن کریم تراویح کے اندر اللہ کے فضل و کرم سے مکمل سنا، مکمل پڑھا گیا، اور آج تراویح ہماری قرآن کریم کی تلاوت جس میں ہو رہی تھی وہ تراویح ختم ہوئی. تراویح کا یہ سلسلہ آئندہ آخر رمضان تک جاری رہے گا انشاءاللہ. میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستو، یہ جو رمضان کا مہینہ ہے، حقیقت میں یہ قرآن کا مہینہ ہے. اس مہینے کو قرآن کریم کے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے. اسی مہینے کی ایک رات میں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم کو نازل فرمایا. اللہ فرماتا ہے: اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ، یعنی ہم نے قرآن کریم کو شب قدر میں اتارا. اور شب قدر رمضان کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں سے کسی ایک رات میں ہوتی ہے. اسی طرح سے اللہ رب العزت نے فرمایا: شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کے مہینے میں قرآن کریم کو نازل کیا گیا. اس تعلق اور مناسبت کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر آج تک الحمدللہ سارے کے سارے مسلمان عام دنوں کے مقابلے میں اس مہینے میں قرآن کریم کے ساتھ زیادہ تعلق رکھتے ہیں، قرآن کریم کی زیادہ تلاوت ہوتی ہے، قرآن کریم کو زیادہ پڑھا جاتا ہے، اور نمازوں کے اندر بھی پڑھا جاتا ہے. مستقل تراویح کے اندر الگ الگ جگہوں پر مساجد کے اندر قرآن کریم کو ختم کرنے کا، یعنی مکمل قرآن سننے کا، اس گئے گزرے دور میں بھی الحمدللہ مسلمانوں کا مزاج بنا ہوا ہے. ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء. میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستو، یہاں مجھے آپ حضرات سے دو مختصر باتیں کہنی ہیں. نمبر ایک، قرآن کریم کی تلاوت یہ ثواب کا باعث ہے. ایک آدمی صرف قرآن کریم پڑھتا ہے، صحت کے ساتھ پڑھتا ہے، اس کے معنی اور مطلب کو نہیں سمجھتا ہے، یقیناً اس پر بھی اس کو ثواب ملے گا. ایک روایت میں آیا، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو قرآن کریم کے ایک حرف کی تلاوت کرے اس کو 10 نیکی ملے گی. اور میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم یہ ایک حرف ہے، بلکہ الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے، اور میم ایک حرف ہے. غور کیجئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تلاوت قرآن کی فضیلت کے سلسلے میں مثال کے اندر جس آیت کو پیش کیا، تقریباً سارے کے سارے علماء، محدثین، مفسرین
इस पर मुत्तफिक है कि अलिफ लाम मीम ये हरूफ मुकत्तआत में से हैं, और हरूफ मुकत्तआत की मुराद, उसका माने और मतलब अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा और किसी को मालूम नहीं। इसका मतलब ये हुआ कि ऐसे हर्फ और ऐसे कलमे की तिलावत पर भी सवाब मिलता है जिस कलमे और जिस लफ्ज़ और हर्फ का माने किसी को मालूम नहीं। लिहाजा अगर एक शख्स बग़ैर समझे कुरान की तिलावत करता है तो उसको भी तिलावत का सवाब मिलेगा। लेकिन यहाँ एक दूसरा भी पहलू है जो इससे ज़्यादा अहम है, और वो ये है कि कुरान सिर्फ़ किताबे तिलावत नहीं बल्कि अपने मकसद के एतबार से ये किताबे हिदायत है, हुदल्लिल मुत्तकीन, हुदल्लिन नास, यानी लोगों की हिदायत के लिए अल्लाह ने कुरान को नाजिल किया। और ये हिदायत कब मिल सकती है? उसी वक्त मिल सकती है जब कुरान करीम को समझ कर पढ़ा जाए। लिहाजा हर मुसलमान को चाहिए कि वो कुरान करीम की तिलावत करे, और मुकम्मल कोशिश इस बात की करनी चाहिए कि कुरान करीम को समझ कर पढ़ा जाए, कुरान करीम के माने और मतलब को समझ कर पढ़ा जाए। अगर अरबी ज़बान का माने और मतलब नहीं जानता है तो सीखने की कोशिश करे। अल्हम्दुलिल्लाह हर ज़बान में तकरीबन कुरान करीम का तर्जमा और तफसीर मौजूद है। साल में कम से कम एक मर्तबा तो पूरा कुरान तर्जमे के साथ पढ़ना चाहिए। ये मुसलमानों के लिए बड़ी सआदत की बात है कि अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 1800 ज़बान में कुरान करीम का तर्जमा हो चुका है। ये 1800 का लफ्ज़ सुनकर हमको और आपको बड़ी खुशी होती है, और खुशी होना भी चाहिए। लेकिन यहाँ मैं एक बात और आप लोगों को बतला दूँ कि बाइबल जो इस वक्त आसमानी किताब नहीं है, इसलिए कि उसमें बहुत ज़्यादा रद्दोबदल हो चुका है। 3,500 ज़बान में बाइबल का तर्जमा हो चुका है। हम मुसलमानों पर कुरान करीम का अब तक कर्ज़ बाकी है कि जिन ज़बानों में इसका तर्जमा नहीं हो पाया उस ज़बान में कुरान करीम का तर्जमा किया जाए, उसकी तफसीर लिखी जाए। खैर, मुझे ये बतलाना था कि कुरान करीम की तिलावत भी मूजिबे सवाब है, लेकिन कुरान करीम किताबे हिदायत है, और ये हिदायत का मिलना ये मौकूफ़ है कुरान करीम के समझने पर। लिहाजा तमाम मुसलमानों को चाहिए कि अपने बच्चे को, चाहे वो स्कूल में हो, कॉलेज में हो, यूनिवर्सिटी में हो, कुरान करीम की तालीम दे। बच्चा कुरान करीम की तिलावत करे और कुरान करीम को समझ कर पढ़ने की कोशिश करे। इसके साथ साथ एक बात, दूसरी बात जो याद रखनी है वो ये है कि कुरान करीम का हिफ्ज़ करना ये बहुत ही मूजिबे सवाब और बरकत है। आखिरत के एतबार से तो अजर मिलेगा ही मिलेगा। मशहूर रिवायत है दुनिया में, जब बच्चा कुरान करीम हिफ्ज़ करता है तो उनके माँ बाप को मरने के बाद कयामत के दिन ताज पहनाया जाएगा, और उस ताज की बहुत ज़्यादा रोशनी होगी। कुरान करीम का हिफ्ज़ करने वाला बच्चा कम से कम 10 ऐसे लोगों को जन्नत में दाखिल कराएगा जिनके ऊपर जन्नत में जाना हराम हो चुका था, यानी दोज़ख में जाना उनके लिए बिल्कुल ज़रूरी हो चुका था। दोज़ख जिनकी किस्मत में लिख दिया गया था, वो ऐसे 10 अपने रिश्तेदारों की सिफारिश करेगा और उनकी सिफारिश से ये लोग जन्नत में जाएंगे। ये तो दीन का और आखिरत का फ़ायदा है, लेकिन इसके साथ साथ दुनिया का भी फ़ायदा है। वक्त नहीं, कभी वक्त मिला तो मैं बतलाऊंगा कि बच्चा जब कुरान याद करता है तो कुरान की बरकत से अल्लाह ताला उसके मेमोराइजेशन पावर को, याददाश्त की शक्ति और ताकत को अल्लाह बढ़ा देता है, और कुरान के हाफिज़ के लिए
स्कूल कॉलेज की बड़ी अहम अहम किताबों को याद रखना और एग्ज़ाम में बैठकर टेस्ट में बैठकर अच्छे नंबरात से कामयाबी हासिल करना उसके लिए बहुत आसान हो जाता है। सिर्फ़ एक वाक़या मैं आप लोगों को बतलाकर अपनी बात ख़त्म करूं। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के अंदर स्टाफ एकेडमिक कॉलेज के डायरेक्टर जनाब डॉक्टर अब्दुल रहीम किदवई साहब के यहाँ एक मर्तबा हज़रत मौलाना इलियास नदवी भटकली साहब मेहमान बने। मुख्तलिफ बातों के साथ ये चर्चा हुआ कि किदवाई साहब ने ये कहा कि मेरे दो बच्चे हैं, एक बच्चा यहाँ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है और अपने तालीम के साथ साथ कुरान करीम भी हिफ्ज़ करता है, बड़ा बच्चा यूके में है और वो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ कॉलेज की पढ़ाई करता है और उसके साथ साथ डेली कुरान करीम याद करके अपनी माँ को इंटरनेट पर सुनाता है। फिर बताया फलां प्रोफेसर है, फलां लेक्चरर है, फलां टीचर है, उनका बच्चा भी हिफ्ज़ कर रहा है, उनका लड़का भी हिफ्ज़ कर रहा है और वो भी हाफिज़ हो चुका। मौलाना इलियास नदवी दामत बरकातुहम ने कहा कि अरे भाई, ये स्कूल कॉलेज की पढ़ाई के साथ साथ बच्चा हाफिज़ बन रहा है, इसकी क्या वजह? तो जनाब डॉक्टर अब्दुल रहीम किदवई साहब ने ये फरमाया कि हजरत, असल में बात यह है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के जो ऊंचे दर्जे के जो शोबेजात है, डिपार्टमेंट है, उसमें जिन मुसलमान बच्चों का सिर्फ़ अपनी मेरिट की बुनियाद पर एडमिशन हो जाता है, हम लोगों ने उनके घरों का सर्वे किया, जायज़ा लिया कि ये बच्चे किन घरों से आए हैं, तो पता चला कि आम तौर पर ये बच्चे गरीब घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन इन्होंने अपने स्कूल और कॉलेज की लाइफ में कुरान करीम को याद किया, कुरान का ये हाफिज़ बना, जिसकी वजह से अल्लाह ने अपने करम का मुजाहरा करते हुए, फ़ज़ल का मुजाहरा करते हुए इसके याददाश्त की ताकत और पावर को बढ़ा दिया और फिर उसके लिए स्कूल के कॉलेज के तमाम असबाक को, किताबों को याद रखना और टेस्ट में अच्छी तरह से इम्तिहान देना, एग्ज़ाम में शरीक होना और एग्ज़ाम का करेक्ट जवाब लिखना उसके लिए आसान हो जाता है। तो डॉक्टर अब्दुल रहीम किदवई साहब ने बताया कि ये कुरान की बरकत है, कुरान याद करने की बरकत से ये सब होता है। उन्होंने एक अजीब बात बतलाई कि मौलाना, हम लोगों को तो ये दिल में ये बात आने लगी है कि अगर गैर मुस्लिम को ये पता चल जाए कि कुरान याद करने से मेडिकल डिपार्टमेंट में या इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में या और जो ऊंची तालीम है उसके डिपार्टमेंट में आसानी से एडमिशन हो जाता है, तो गैर मुस्लिम भाई भी अपने बच्चों को कुरान याद कराने लगेंगे। तो कुरान करीम के इतने फवाइद हैं दीन के एतबार से भी, दुनिया के एतबार से भी, लेकिन अफसोस कि हम मुसलमानों ने कुरान करीम को अपने घरों के अलमारी की जीनत तो बना कर रखा, अपने घरों के अंदर ताक की जीनत तो बना कर रखा, किसी के मरने पर कुरान करीम की तिलावत की जाती है, हालांकि कुरान ये मुर्दों की किताब नहीं, कुरान तो जिंदों की किताब है, जिंदों की हिदायत के लिए ये किताब आई है। एक शायर ने, अल्लामा इकबाल ने गालिबन सही फरमाया था कि वो ज़माने में, वो मुअज़्ज़ज़ थे ज़माने में मुसलमा होकर और हम ख़ार हुए तारीके कुरान होकर। लिहाजा मैं तमाम मुसलमानों से, आप सभी हजरात से ये दरख्वास्त करूँगा कि फजूल समझ कर जिसे बुझा दिया तुमने, फजूल समझ कर जिसे बुझा दिया तुमने, वही चराग जलाओ तो रोशनी होगी। अल्लाह तबारक व ताला कुरान करीम के फ्यूज़ व बरकात से हम सबको मुस्तफीज़ फरमाए, माला माल फरमाए। और आज हम सब की तरावी ख़त्म हुई, इसका ये मतलब नहीं कि तरावी का सिलसिला ख़त्म हो गया, बल्कि पूरा कुरान तरावी के अंदर सुन लिया गया। तरावी बिल्कुल रमज़ान के अखीर तक चलेगी इंशाअल्लाह। हम लोग पिछले दिनों के मुकाबले में ज़्यादा एहतमाम के साथ, ज़्यादा वक्त लगाकर तरावी की पाबंदी करते रहेंगे। अल्लाह तबारक व ताला कुरान के फ्यूज़ व बरकात के साथ साथ रमज़ान के फ्यूज़ व बरकात से भी माला माल फरमाए। और ख़ास तौर पर मेरे भाइयों, इस वक्त पूरी दुनिया में
जो वबा फैली हुई है और जिसने सारे ही इंसानों को बेबस, लाचार, मजबूर बनाकर रख दिया है, दुआ फरमाएं कि ए अल्लाह, इस रमज़ान के सदक़े तुफ़ैल में, रोज़ों के सदक़े तुफ़ैल में, तरावीह के सदक़े तुफ़ैल में, और हम मुसलमानों की टूटी फूटी इबादतों के सदक़े तुफ़ैल में, अल्लाह इस बीमारी को आप ख़त्म कर दीजिए, पूरी इंसानियत को इस बीमारी से नजात अता फरमाइए और इस बीमारी का इस दुनिया से खात्मा फरमा दीजिए। ये सब के सब हम और आप दुआएं करें। इसके साथ साथ बहुत सारे लोगों ने दुआओं के लिए कहा, सबका नाम नहीं लिया जा सकता, जो बीमार है उनकी सेहत व आफियत के लिए, जो परेशान हाल है उनकी परेशानी से नजात के लिए, जो बेचारे कर्ज में हैं कर्ज से छुटकारा के लिए, हम सब के सब दुआएं करें। अल्लाह तबारक व ताला तमाम इंसानों के साथ खैर का फ़ैसला फरमाए और अल्लाह ताला ख़ास तौर पे हरमैन शरीफ़ैन की और तमाम दीनी मदारिस की हिफाजत फरमाए, तमाम दीनी शाइर की हिफाजत फरमाए, हमारे इस मुल्क भी की भी हिफाजत फरमाए जिस मुल्क में हम रहते हैं और जहाँ से हम और आप इस्तिफादा कर रहे हैं, जहाँ का खाना खाते हैं, जहाँ की ज़मीन पर हम चलते फिरते हैं। अल्लाह ताला इस मुल्क की भी हिफाजत फरमाए, मुल्क चलाने वाले को अल्लाह ताला इंसाफ की तौफीक अता फरमाए, जुल्म से अल्लाह ताला सब की हिफाजत फरमाए, सब लोगों को सही समझ अता फरमाए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।